हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास 6 एनसीईआरटी हिंदी का चैप्टर 1 वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है। वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। तो इसमें चिड़िया के बारे में बताया जा रहा है। तो मतलब जो राइटर है वो एक चिड़िया के बारे में बात कर रहे हैं। वो कहते हैं कि वो चिड़िया जो चोंच मारकर, मतलब अपनी जो उसके आगे चोंच होती है उसको मार मार कर जो दूध से भरे हुए जुंडी के दाने हैं। जुंडी के दाने मतलब जैसे कि जौ और बाजरा की जो बल्लियाँ होती हैं ना, जौ और बाजरा के दाने आप समझ लीजिए, वो उसको चोट मार मार कर उसके अंदर का जो रस होता है ना वो उसको खा लेती हैं, है ना। फिर आगे बोलते हैं रुचि से रस से खा लेती है, मतलब जुंडी के जो दाने होते हैं उसको बहुत ही रुचि लेकर, बहुत ही मज़े लेकर के खा लेती है। वो संतोषी चिड़िया, जो मतलब संतोषी मतलब जो अपने आप में ही संतुष्ट रहती है, खुश रहती है, वो नीले पंखों वाली है। मतलब उसके जो पंख हैं उसका जो रंग है वो नीला है। और वो बोलती है कि मुझे अन्न से बहुत प्यार है, मतलब मुझे जो अनाज है, जो खाना है, उससे बहुत प्यार है। फिर आगे है वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उलेड़ कर गा लेती है। वह छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। तो फिर आगे जो ये कवि हैं ये बोलते हैं कि वो जो चिड़िया है वो कंठ खोलकर, मतलब अपना कंठ का मतलब होता है गला, अपना गला खोल करके गा लेती है। किसके लिए? वो जो बूढ़े वन में जो बाबा रहते हैं ना, उनके खातिर, उनके लिए वो गाना गा लेती है। रस उड़ेल कर मतलब बिल्कुल रस भरकर, उसमें जो पूरा प्यार भरकर और बहुत ही अच्छी तरीके से वो गाना गाती है। वह छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। और वो जो छोटी सी चिड़िया है जिसके पंख नीले हैं, वो बोलती है कि मुझे विजन से बहुत प्यार है। विजन का मतलब होता है एकांत सी कोई जगह जो होती है ना, उससे मुझे बहुत प्यार है, ऐसा वो छोटी सी चिड़िया बोलती है। फिर आगे है वह चिड़िया जो चोंच मार कर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। वह छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। तो जो चिड़िया है वो आगे चोंच मार मार कर कर कहाँ जाती है? नदी के पास। नदी के दिल को वो जैसे टटोल लाती है, मतलब वो जान करके आ जाती है कि नदी के दिल में क्या है। और जल के मोती को भी वो छू आती है, जल का मोती ले आती है। मतलब जो जल है उसको मोती के समान माना गया है कि जो जल है वो एक मोती जैसा है, और वो उसको ले आती है। कैसे? नदी में जा कर के। वह छोटी गर्वीली चिड़िया मतलब जिसको खुद पर बहुत गर्व होता है ना कि मैं बहुत अच्छा हूँ, ऐसी गर्व करने वाली वो चिड़िया है। फिर वो चिड़िया कहती है मैं छोटी सी हूँ, गर्व करने वाली हूँ, मेरे पंख नीले हैं और मुझे नदी से बहुत प्यार है। तो हमारी यहाँ पे पोएम कंप्लीट हो गई। इसमें एक छोटी सी चिड़िया के बारे में बताया गया है जिसके पंख नीले रंग के हैं और उसको अनाज के दाने बहुत पसंद हैं। उसको वो गाना गाती है वन के बूढ़े बाबा की खातिर, और उसको विजन से, एकांत से बहुत प्यार है। और वो चोंच मार मार कर नदी में से पानी भी ले आती है। उसके पंख नीले हैं और वो कहती है कि मुझे नदी से बहुत प्यार है। और वो एक गर्वीली चिड़िया है, गर्व करने वाली चिड़िया है। तो जल का मोती जो है ना, इसका मतलब है पानी की बूंदें। अब हम इसके देखते हैं क्वेश्चन आंसर्स। ये पोयम लिखी है किसने? जो ये कविता है ये लिखी है केदारनाथ अग्रवाल ने। अब इसका जो पहला क्वेश्चन है, कविता पढ़कर तुम्हारे मन में चिड़िया का जो चित्र उभरता है उस चित्र को कागज़ पर बनाओ। तो मतलब आप बना सकते हैं कि एक नीले पंखों वाली चिड़िया है और वो उड़ रही है, वो बहुत ज़्यादा खुशी से नदी के ऊपर घूम रही है, दाना खा रही है, इस तरीके का चित्र आप बना सकते हैं। नेक्स्ट है, तुम्हें कविता को कोई शीर्षक देना हो तो आप उसे क्या शीर्षक देना चाहोगे? उपयुक्त शीर्षक सोचकर लिखो। अगर आप कोई शीर्षक देना चाहेंगे, इसका टाइटल देना चाहेंगे, तो आप क्या लिखेंगे? बहुत सारे हो सकते हैं, प्यारी चिड़िया, गर्वीली चिड़िया और सुंदर चिड़िया, कुछ भी आप दे सकते हैं, छोटी चिड़िया, इस तरीके का टाइटल आप दे सकते हैं, शीर्षक दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस कविता के आधार पर बताओ कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। तो किन किन चीज़ों से प्यार है चिड़िया को? चिड़िया को जौ के दानों से, है ना, जौ के दाने रस लेकर के खाती है, खुशी से खाती है, तो उसे जौ के दानों से प्यार है। उसे एकांत जगह से प्यार है जिसमें वो
जा कर के बैठ के गाने वगैरह गा सकती है। उसको नदी के मीठे ठंडे पानी से प्यार है और उसे अपनी आज़ादी से प्यार है। तो क्वेश्चन नंबर 4 है, कवि ने चिड़िया को छोटी, संतोषी, मुंह बोली और गर्वीली चिड़िया क्यों कहा है? तो कवि ने चिड़िया को छोटी कहा है क्योंकि वो चिड़िया काफ़ी छोटी सी है। तो इसका आंसर ऐसे लिख सकते हैं आप कि चिड़िया छोटे आकार की थी और किसी भी बात को बोलने से नहीं झिझकती थी, इसलिए कवि ने उसे छोटी और मुंह बोली कहा है। वह संतोषी स्वभाव की है। इसका मतलब है कि कवि ने, वो संतोषी, उसको मतलब संतोष कर लेती है जो उसे मिलता है उससे, इसलिए कवि ने उसे संतोषी कहा है। चिड़िया को अपने जो काम करती है उस पर बहुत गर्व है क्योंकि वह नदी के बीच से पानी पीने जैसा भी कठिन काम जो है वो बहुत ही आसानी से कर लेती है, इसलिए कवि ने चिड़िया को गर्वीली भी कहा है। अब हमें आशय स्पष्ट करने हैं। तो इसका फर्स्ट है, रस उड़ेल कर गा लेती है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, क्योंकि वो इतने ज़्यादा खूबसूरती से गाना गाती थी ना कि मतलब सबको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था। तो रस उड़ेल कर गा लेती है का क्या मतलब हो जाएगा कि बहुत ही खूबसूरती से, बहुत ही प्यार से, बंधन मुक्त होकर बहुत ही सुंदर गाना गा लेती है। फिर नेक्स्ट है, चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले आती है। इसका क्या मतलब हो गया? तो इस पंक्ति का मतलब है कि वो बहुत ही मतलब मुश्किल सी जो नदी बह रही है, अपनी कार्य कुशलता के बारे में वो बात करती है कि पानी के मोती को वो अपनी चोंच में भरकर बहुत ही तेज बहती हुई नदी से पर भी लेकर के आ जाती है। फिर अब नेक्स्ट है, हाँ ये तो कल्पना वगैरह वाले क्वेश्चन है, जो मेन क्वेश्चंस थे वो हमारे हो गए हैं। तो थैंक यू सो मच।